क्या आप या आपके आसपास कोई खर्राटे मारता है? जानिए इसकी वजह और 100% सॉल्यूशन। खर्राटे तब आते हैं जब सोते वक्त हवा का बहाव रुक जाता है और गले में कंपन होती है। मुख्य कारण नाक की रुकावट, मोटापा, पीठ के बल, सोना, अल्कोहल का सेवन, नींद में सांस की बीमारी, स्लीप एपनिया। अब बात करते हैं इलाज की। बाईं करवट सोएं, वजन कंट्रोल करें, सोने से 3 घंटे पहले खाना बंद करें, धूम्रपान और शराब से बचें, नाक साफ रखें, स्टीम लें या नेजल स्प्रे यूज करें। खर्राटे कोई मामूली बात नहीं, इसे नजरअंदाज न करें। अगर ज्यादा दिक्कत हो तो डॉक्टर से जरूर मिलें। ऐसी और हेल्थ टिप्स के लिए फॉलो करें अभी।